इसको जब देखो खिलौने से ही खेलती रहती है, फेंक इसको। अरे ओ पतरचे, तूने मेरा खिलौना क्यों फेंक दिया? इसलिए फेंका है कि तू दोबारा खिलौना ना खेल सके, जब देखो तब वही खिलौना खिलौना। अरे छोटी, तू चिंता मत कर, ये ले खिलौना। मैं छोटी के लिए सबसे बढ़िया खिलौना बनाऊंगा। पहले लकड़ी में खिलौने का आकार बना लेता हूँ, अब इसको अच्छे से तराश लेता हूँ। भैया, जब तक मैं खिलौना बना रहा हूँ तब तक आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अब इसमें कलर कर लेता हूँ। मुझे लगता है अब ये पूरी तरह से कंप्लीट है। हाँ यार, कितनी सुंदर लग रही है। अब इसको छोटी को देता हूँ। जाके ये ले छोटी, तेरा नया खिलौना। वाह, कितना सुंदर लग रहा है। अब मैं इससे खूब खेलूंगी।